हेलो भाई, की हाल चाल। मैं आपका दोस्त इस चैनल का ब्रांड मिस्टर बॉस। तब टाइपिंग भी ठीक चल रहा है। चलो आज हम भी टाइपिंग मारते हैं और तुमको दिखाते हैं। मगर मैं टाइपिंग बाव पे नहीं, मैं RKC नवादा पे मारता हूँ। ठीक है, इसलिए तुमको भी कहते हैं तुम भी टाइपिंग मारो और दम पर मारो। बिना टाइपिंग के कुछ नहीं होगा डार्लिंग, समझ में आ रहा है? इसलिए टाइपिंग मारो। देख पीछे होल रखे हैं, मारते हैं और साथ में रहना, तुमको साथ में दिखाएंगे। क्योंकि भाई देख, मैं मारता हूँ भाई मैटर से। हम तुमको मैटर दिखाते हैं, रुक जाओ। कहाँ है? हाँ देख, रुक जाओ, देखो मैटर ये है भाई। सब ये सब मैटर है, मैटर है मैटर। इसी से मारते हैं हम, इसी से मैं मारता हूँ। क्या चीज़? टाइपिंग। ये तुम भी मारो मैटर से, मस्त। क्या समझे? चलो RKC नवादा पे, उस पर तुमको दिखाते हैं, तब मज़ा आएगा। सी यू, मिलते हैं स्क्रीन पर। देखो पीछे, चलो आ जाओ। हाँ देख भाई सब, कौन सा टेस्ट मारेंगे आज मारेंगे 20,881। देख रहे हो? तो मारना यहाँ जो मारेगा भाई, यहाँ आगे सिलेक्ट करना पड़ेगा। जिससे देखो मंथ कौन सा है, जून है भाई, जून। तो छठा महीना, इसमें जून आके सिलेक्ट करना पड़ेगा। टेस्ट नंबर कौन सा है? तो 20,881। तो इसमें 20,881 आपको चूज करना पड़ेगा। यहाँ आके चूज करोगे, ठीक है। यहाँ चूज कर लिए, फिर यहाँ से स्टार्ट टाइपिंग टेस्ट। यहाँ देख ले, दो ऑप्शन देगा। पहला कि आप ऑफ स्क्रीन मोड मारना चाहते हो, मतलब भाई सर इससे मैटर से। और दूसरा, यदि इससे करोगे क्लिक हेयर टू स्टार्ट टेस्ट, तो भाई सब वो आ जाएगा स्क्रीन पे, जैसे तुम टाइपिंग बाबा भी मारते हो। इसलिए तुमको मारना मैटर से, इसलिए मैटर वाला क्लिक ऑफ स्क्रीन पे मार दिए भाई सर। मार दिए, यहाँ देख लो आ गया। 10 मिनट का टाइम देता है। 10 मिनट में आपको जैसे वहाँ टेस्ट होता है, उसी प्रकार से हर टेस्ट आपको देना पड़ेगा। क्या समझिस? तो आओ देते हैं हम लोग अपना टेस्ट। जस्ट रेडी करेंगे भाई से, एक क्लिक मारेंगे, तुरंत टाइमिंग कटना स्टार्ट। देखो, चलो आ जाओ। और तुम भी मारो यार, इसी से मारो। जिसका भी यदि स्पीड कम से कम 30 आ गया है ना, छोड़ दो टाइपिंग बाबा, मैं ही कहूँगा। आ जाओ तुम ऑफ स्क्रीन मोड पे।
देखो भाई रिजल्ट आया है, कितना गलती की है देख लो। 30 सेकंड बाद रिजल्ट आएगा। कितना पास हो गए भाई साहब। देखो देखो तुमको रिजल्ट दिखाते भाई। सॉरी यार, देखो कौन सा है। हाँ देख लियो चैप्टर नंबर, टेस्ट नंबर कौन सा है 20,881। यहाँ देख टेस्ट नंबर कौन सा है, दिखाई पड़ रहा है भाई साहब 20,881। टोटल एरर कितना था देख ले। वह झिलेर मिले, रुक जा यार। देख रहे हो भाई 20 गलती माफ़ है। 5% जब रिवेट करेगा ना तो 20 गलती तक माफ़ है। उसके बाद मैंने कितना एरर किया भाई साहब, 22 एरर की। ठीक है 22 एरर के लिए कितना देख ले, 2 मिस्टेक, 2 के लिए कितना पेनल्टी लगा तो 21 मिनट ख़त्म। मेरा था कितना भाई साहब 39 का स्पीड था, आया कितना 37.82। अब रिजल्ट देख क्या है, टाइपिंग रिजल्ट BSF टाइप रिजल्ट क्या हो गया, BSSM टाइप पास। ठीक है, और यहाँ ये मत समझिए कि हाफ मिस्टेक करता है, हाफ मिस्टेक नहीं होता है भाई साहब। देख ईयर से तो टी बीच में लगाए तो ख़त्म, समझ रहे हो। देख मूवी है, MOV लिख दिए तो गलत, ये सब में होता है गलत ही में। देखो HIM होता है तो MIM लिख दिए तो भाई सब गलत। लेकिन यही अगर तुम टाइपिंग वापस मारते तो इसको हाफ मिस्टेक करते, यहाँ फुल मिस्टेक होता है। आफ्टर के देख ले, यहाँ H जोड़ दिए तो गलत, दा के देख ले R जोड़ दिए तो गलत। भाई साहब यहाँ ये सब धंधा नहीं, यहाँ गलत मतलब गलत। इसी का नाम है RKC नवादा। ठीक है देख रहे हो, बेस्ट ऑफ लक। तुम भी मारो RKC नवादा। ये मैटर देखो, ये मैटर समझ आया, RKC नवादा। ठीक है RKC नवादा, देखो ये RKC नवादा। चलो बाय, ठीक।